मैंने इनको प्यार से बुलाया, ये देखो मेरी पैंट फाड़ने पे लगे। ना भाई, पैंट तो पहले ही फट रखी है। ना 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 ना। ओ, EMI पे लिए हुए हैं शूज़, ये देखो भाई। मुझे लगता है आज इनमें जंग होगी, बहुत भारी जंग। ये बहुत ख़तरनाक है, ये वाला बहुत ख़तरनाक है। ये मेरी पैंट फाड़ने पे लगा हुआ है।